हाँ आइसक्रीम में ओरियो, पर हाँ बस इसमें पूनम, मैगी है। क्या हुआ? सुस्त कैसे हो गई? अच्छा। शाम हो गई है, ये देखो बाहर लबालब पानी भरा हुआ है। सुबह बारिश हुई है, यहाँ पानी खत्म नहीं होके दे रहा। पूरे सावन में पानी भरा रहता है यहाँ पे। हाँ, शाम के बज रहे हैं 7। आज मेरे पास पूनम बैठी हुई है, कल नहीं थी, है ना। और बड़ी जोर से लग रही है भूख, क्योंकि हमें रोटी सब्जी खाने की आदत है। और आज हम लाए थे चाउमीन। चाउमीन, चाउमीन से पेट भरा नहीं, मन तो भरा लेकिन पेट नहीं भरा, वो भी बच गई। तो भूख लग रही है तो सोचा कि क्यों ना इवनिंग में चाउमीन ही खाया जाए। और ये है चाउमीन हमारी। तो इसका करेंगे। डब्बा का ढक्कन खुलते ही कितनी बढ़िया स्मेल आई है ना इसमें। जैसे लग रहा है। हाँ, चाउमीन कौन कौन खाएगा भाई? मैं मैं तो आ जाओ। ये देख कितना बुरा लग रहा है, इसको चेंज करना पड़ेगा। खाया तो नहीं? मम्मी इसको खिलाओ, मुझे भी खिलाओ। घर पे हम्म, शाम होते होते भूख लगी जाती है, क्यों तन्वी? और इस भूख का एक ही इलाज है बस, खाना। खाना। ओए, ये भूख का एक ही इलाज है बस, खाना। ऊपर से वो देख रहे हैं, वो भी कल देख लेंगे। यहाँ पे आएंगे कल, वो देख रहे हैं, ये कल दिखेंगे हमें। क्या बना रहे हो? अपने आप लाइक कर देंगे इस पे। ना तन्वी, अन्नू, अन्नू तू वो मत खा बेटा, इधर चावल पड़ी, इधर आ जा। इधर ना। इसको खिलाओ, इधर आ जा। खा चल। चावल नहीं है। चावल नहीं है, चाउमीन है। आगे आ जा। आ गया। अरे यार, पर ये घर की बनी चाउमीन है, बाहर से मंगाई हुई नहीं है। पनीर का इसमें। पनीर कहाँ है? पनीर खिलाओ इसको, पनीर की दीवानी को। ये देख, पंजाब पंजाब मारा इसने इसमें। पनीर की तलाश देखो कोने में पड़ा कल है। स्कूल जाना? कल संडे है। क्या बात है तन्वी। रिचार्ज के पैसे बढ़ा 8:10 हो गए, कस्टमर बीच में आ गए थे। हाँ, तो हम बात नहीं कर पाए। और तन्वी, अरे बोल क्यों नहीं रहा? बंद हो गया क्या? थोड़ी चल रहा, चल चल चल, चल दबा। टेम्परेचर ऊपर नीचे हो गया, बेटिया को बुखार हो गया लग रहा, मुझे चेक कर रहे हैं बुखार। तन्वी का, हाँ तन्वी क्या हुआ? तुझे कैसा लग रहा है? निकाल। जुकाम खांसी। बुखार है 97.6। नहीं है भाई बुखार तुझे, जुकाम है। जुकाम है बस तुझे। हाँ पूनम, मक्खी आके नीचे ये देख चॉकलेट, यहाँ सबके बलगम हो रहा है, गले में जुकाम हो रहा है, ये चॉकलेट मंगवा ली है। किस खुशी में? किस खुशी में? बर्थडे है तुम्हारा? मतलब रात को खाना ना बनाना पड़े, तो आज मेरा बर्थडे है, आज इनका ये है, आज मैं थक गई हूँ, ये पैक कर बेटी। गुस्सा पड़ेगा ना, फूट जाओगे गुब्बारे की तरह। चुपचाप खाना बना देना घर, रोज का बाहर बाहर का खा खा। क्या बनाऊं? वो घर डिसाइड करेंगे क्या चाप बनाओ। ले लो, चाप खाओगे? हैं? दाल चावल बना दो सिंपल। खांसी जुकाम में दाल चावल खाओगे? तो चाप खिलाओगी? मन नहीं कर रहा ना दाल चावल खाने का, खाने में पता नहीं टेस्ट सही नहीं आ रहा। कल समा खाई है, और आज इसको खाने में टेस्ट चाहिए। ये ले, रख ले मेरे पर्स में। क्या करूं मैं इसका, क्या करूं? उठा ले कोई, इसका टेस्ट ही खत्म नहीं हो रहा है। बताओ, बनाने को बोल रहे हो तन्वी, इसका तो कौन टेस्ट सा- खत्म नहीं हो रहा, क्या करूं? ठीक है, दाल चावल बना के रख दूंगी। रोटी सब्जी भी तो बनानी है। दाल चावल बना के- दाल चावल रोटी सब्जी बनाओ, तुम चावल खाओ, मैं रोटी वाला हूं, मैं रोटी खाऊंगा। मन नहीं कर रहा कोई सब्जी वब्जी टाइप का। मन नहीं कर रहा सब्जी खानी है, तो ले लेना चाप, बनाना तुम। खड़ा रहूंगा थोड़ी देर, साथ में चला जाऊंगा फिर। चाप की पनीर। फिर पनीर,
अभी तो पनीर वाली चाउमीन खाई हो, फिर पनीर। चलो देखो चाप ले लीजिए, चाप खरीद चले तो फिर। हाँ चलो। तो चलो। आज बनेगा हमारे घर में रात को, वो हम आपको वीडियो में बताएंगे। कहाँ आ रही है मम्मी? गई है कहाँ पे? गायब हो गई। मम्मी गई है पनीर लेने। चाप लेगा सिसोदिया डेयरी पे। पनीर लेने नहीं गई, ये बंद कर, बात कर। पनीर लेने नहीं गई, चाप लेने गई है। पनीर तो अभी खाई हो तुम। कर दिया गाड़ी को। चाप लेने गई है मम्मी, चाप। हाँ तू कहाँ घुसे जा रही है? नीचे चल, बैठ आराम से, बैठ जा, चल। गाइस से अपना वो कार्ड दिखा रही, पैसे उसके पीछे चल। आ गई कुछ मांगने आ गई, मंगतन मांगने आ गई। अरे दो ना 20 रुपए। 100 रुपए निकाल लेती, पर्स में से ज्यादा नहीं लेके जाएगी। वहाँ तो 80 रुपए का आता है। लो 20 रुपए पूरे। जा आ गई। वो बाद में भगी है, पहले भग के आई है। नहीं मार दी। चाप ही है। हाँ? और पनीर भी लेके आई हो? पनीर किसे लेके आई हो? ले आई हूँ, जब रात को बन जाएगा। चलो चलो बोल। आम ले लिया, पनीर ले लिया, चाप ले लिया, एक चीज रह गई, दवाई। तो वो दवाई भी ले लेते हैं। ये रहा मेडिकल स्टोर। हमें हो गया दिमाग खराब कि हमारा हो गया जुकाम, तो हम लेते हैं दवाई। मैं तुम्हारा नहीं हुआ, तुम भी हो जाओगी। छोटे थे तो जिगरा था, अब नहीं है। चलो बातों में लगा रही, मैं जा रहा हूँ दवाई लेने। ठीक है, तो दवाई वाई लेके 9:30 बजे हम आए हैं घर। ठीक है, और घर आते ही हमें लगाना है बिग बॉस। अब ये मुझे खाना बनवाएगी, चाप लेके आई है, चाप बनाएंगे हम अब रात को 10 बजे तक। तो बिग बॉस कौन देखेगा? पूछता है भारत, कौन देखेगा बिग बॉस? क्या सीने में दर्द हो? नहाने चली गई हो? नहा मत, जुकाम हो जाएगा। जैसे कि मैं क्या पूछ रहा हूँ, मेरा कैरेक्टर जज करना है तो मेरे साथ आप बैठो। विशाल विशाल एक मिनट विशाल एक मिनट। जैसे कि मैं क्या पूछ रहा हूँ आपसे, जी सर, कि आपको ऐसा लगता है कि विशाल का बिहेवियर लड़ क्या रही है? अर्पूना मेरे को भी मारा है। कितने बज गए? 10 बज रहे। तो खाना वाना नहीं बनेगा? चलो खाना बना। चलो खाना बना। टूट गया इसका मुंह। अरे तन्नू चश्मा लगा के मत लड़े कर यार। गद्दा अभी गिरने लगा। उठा। एक तो ये है ना, इसके लिए तो डंडा ले आओ, तेल डाल, तेल पिला के डंडा रखा करो इसके लिए तो। अरे मस्ती तो हो रही है, खाना वाना भी कुछ होगा नहीं होगा। ये ना मानेंगे। तेली पहुंच गई है खाना बनाने, अभी आवाज लगा देगी। आ क्यों नहीं रे? अकेली लगी है चमका के। हाँ भाई, मन में जो है बोल दो। हाँ, रो क्यों रही हो अब? ये तो प्याज भी नहीं है तब भी रो रही हो। ये प्याज है। देखो कितना, 1 किलो चाप लेके आई है आज। क्या पूरी बना दोगी? अरे इतना क्यों बना रही हो भाई? थोड़ा फ्राई करके खाने के लिए निकाल लूंगा। फ्राई भी खाएंगे हम? अब रात को 11 बजे हम फ्राई खाएंगे, उससे ही पेट भर जाएगा। सारा नहीं बनाया, निकाल है सारा नहीं निकाल रही। तो इसके लिए कोई ठंडा गरम भी नहीं पड़ा, फ्राई क्यों कर रही है? तो लिया क्यों नहीं, तुम बोला तो था। तो बिग बॉस आ गया, मैं जा रहा हूँ। आंखें क्या देख रही है? आगे निकाल के गोटियां खेलूंगा। अभी तो फ्राई चल रहा है ना, फ्राई करो।
फ्राई क्रीम वाला है ना, क्रीम व्रीम दही वही डाल के, वही ना? हाँ वही करेगी, दही रखी तो है। चल ठीक है, करो फ्राई करो। ठीक है करो, मैं आया। ओके, बिग बॉस आ रहा है, बिग बॉस देख के आओ। ये लाइट क्यों जला रखी है यार? ये जलाओ। गुड लक। बिग बॉस के एक नए फैमिली मेंबर को डरा दिया मैंने। वेरी गुड काम। अरे क्या बात है, क्या बात है। मलाई चाप बन गई है पूनम की। चक्कू काम गया। वेरी गुड। मल्टीटास्किंग हो रही है पूनम भी, जब से ब्लॉगिंग चालू हुई है ना। पूनम के अंदर पता नहीं कौन सा शेफ घुस गया है। उससे पहले तो भूखे मर रहे थे। इतना उससे पहले भूखे मर रहे थे हैं। भूखे नहीं मर रहा, भूखे तो नहीं मर रहा था। कौन है क्या देखना, लेकिन वो नॉर्मल नॉर्मल मिल रहा था ना। नॉर्मल तरकारी, नॉर्मल सब्जी, रोटी चावल। अब देखो चाउमीन, सुबह चाउमीन, अब मलाई चाप। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, है ना? कुछ गलत तो नहीं कह रहा हूँ? पता नहीं। सही है। ये कैमरा उठा के बनाता ही रहूंगा मैं, मुझे बढ़िया बढ़िया डिश मिलती रहेगी। कैमरे का कीड़ा। पूनम है मेरा, टेढ़ा है तो मेरा है। बढ़िया बढ़िया बनाओ, बढ़िया बढ़िया खाओ। क्या कह रही है, कल संडे है इसलिए बन रहा है कि बनेगा नहीं ये सब? बोल रही थी जाओ। मैं जा रहा हूँ, बिग बॉस चालू हो गया। बाय बाय। पूनम की मलाई चाप तो बन गई है, अब ये सब्जी की तैयारी कर रही है। हाँ? है ना? हाँ मलाई चाप। अरे तुम तो बहुत ज्यादा बना दी। नहीं, ये तो इसमें पड़ेगा। वो कहाँ गई? इसी में से निकाल लो थोड़ा सा। अच्छा ऐसा नहीं बनाई अलग से? नहीं। धोखा। तुम तो क्रीम व्रीम डाल के मलाई चाप बना के दिखाया था मुझे, सब मिक्स कर दिया तुमने। चलो भागो यहाँ से। जो अपन के साथ धोखा। बिग बॉस देखो, जाओ बिग बॉस। भागो यहाँ से। का ढक्कन। गलत, बहुत गलत करा है इसने। बनाना जानती है तो कुछ भी करेगी। बुलाओ उसको, जल रहा है। बनाओ। मलाई चाप के सपना दिखा के, आ गए थे चिकन लटका के। मलाई चाप की सब्जी खिला रही है। पूनम ने सब्जी बना ली, अब चावल बना रही है, फिर रोटी बनाएगी। आज सारा काम अकेले ही करना पड़ रहा है ना पूनम को। क्यों? पता है ना, मेरे अंगूठे में चोट लगी हुई है। आज बस यही है अंगूठा जिसने मेरी जान बचा रखी है। सुबह भी मेरे को कुछ करने को नहीं हुआ और शाम को भी मैं कुछ नहीं करा, तो इस अंगूठे ने मेरी जान बचा रखी है कि मुझे कुछ नहीं करना पड़ रहा। सारा काम ये पूनम ने कर लिया है। शाबाश पूनम, शाबाश। क्या इसमें झूठा क्या है भाई? मैं तो तुम्हारी तारीफ कर रहा हूँ कि तुमने सारा काम कर लिया। सच में? जाऊं? कह रही है हिल गए ना, मैं तुम्हारी टांग तोड़ दूंगी। मेरी टांग, उंगली तो टूट गई है, अभी खड़ा भी रहना हो जाएगा बेकार। हाँ तोड़ दो टांग। फिर तो यहाँ व्हील चेयर पे बिग बॉस में जो दीपक चौरसिया बैठा है ना, ऐसी कुर्सी पे लेके बैठा रहूंगा। तो चलो भैया, ब्लॉग को करते हैं यहीं पे खत्म। हाँ, पूनम रख रही है चावल, सब्जी बन गई है, थोड़ी सी 2-4 रोटी बना लेगी। उसके बाद खाएंगे पिएंगे सोएंगे। मिलते हैं कल, ठीक है? बाय कर दो। थक गई बेचारी।